रहमतुल्लाह अलैह। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि एक सहाबी हुजूर की बारगाह में आया, अर्ज़ किया या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, परेशान रहता हूँ अपनी आखिरत के लिए, और ये भी बड़ा अल्लाह का फजल है कि कोई आखिरत के लिए परेशान हो। हुजूर मैं अपनी आखिरत के लिए बड़ी परेशानी में रहता हूँ, कोई ऐसी बात बता दें कि रब मुझे निजात अता कर दे। तो नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने एक ही बात इरशाद फरमाई, फरमाया तुम अपने रब के साथ बददियानती न करना, अल्लाह तुझे निजात अता कर देगा। अर्ज़ की या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल्लाह के साथ बददियानती और खयानत क्या है? लोगों के साथ तो मामला समझ में आता है कि किसी ने कोई रकम रखवाई, कोई ड्यूटी दी, कोई जिम्मा लगाया, पूरा न किया तो बददियानती हो। अल्लाह के साथ बददियानती का माना क्या है? तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाने लगे, वो काम जो तुम्हें खालिश अपने रब की रिजा के लिए करने चाहिए थे, उन कामों में अगर तुमने नियत कर ली ना कि लोग भी देख ले, गैर का भी तुमने इरादा कर लिया, हुक्म दिया था अल्लाह रसूल ने, करने थे अल्लाह रसूल के लिए, और जब तुमने इरादा कर लिया ना कि जरा लोगों को भी पता चल जाए मैं नमाजी हूँ, तहज्जुद गुजार हूँ, कारी कुरान हूँ, आमिल बिसुन्ना हूँ, शरीयत इस्लामिया का पाबंद हूँ, जब तुमने ये वाला ज़हन बना लिया ना, तो फिर तुमने अपने रब के साथ बददियानती की, तुमने खयानत की, फिर तुमने ठीक नहीं किया। जब तुमने ये ज़हन बना लिया कि लोगों को पता चल जाए। हजरत शाह मंसूर रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि मेरा एक शख्स से बड़ा करीबी ताल्लुक था और मैं उसे बड़ा नेक समझता था, और अच्छे अल्फाज में उसका लोगों के यहाँ जिक्र था, लोग उसे नेक ही समझते थे। लेकिन मुझे किसी ने बताया कि वो बहुत ही ज्यादा बीमार है, मैं तीमारदारी करने गया, मैंने उसे जाकर देखा तो बड़ी अजियत में था। मैंने कहा क्या हुआ? कहने लगा हुजूर अपने गुनाहों की पादाश में हूँ। मैंने कहा तू तो बड़ा नेक था। कहने लगा हजरत जी मेरा मनसब नेकी का था, मैंने तहज्जुद पढ़ी ताकि लोगों को पता चल जाए मैंने तस्बीह फेरी ताकि पीरी मुरीदी में इजाफा हो, मैंने सुन्नत शरीयत का लिबादा ओढ़ा ताकि मेरे अकीदतमंद बढ़ जाएं। वो काम जो अल्लाह रसूल के लिए करने थे, उन्हीं कामों पर मैंने ये निज़ाम बनाया कि जिससे खराबी वाक़या होने लगी। हुजूर फिर मैं बीमार हुआ, इतना बीमार हुआ कि उठा नहीं जाता था। एक दिन फिर मैंने कुरान शरीफ मंगाया, और मंगा करके अपने सहन में बैठकर कुरान बुलंद करके कहा अल्लाह मुझे इसके सदके शिफा दे दे। आज के बाद ऐसा काम नहीं करूंगा। रब ने तो शिफा दे दी पर मैं नहीं बाज आया। मैं गोया बेचता रहा तहज्जुद को, मैं सेल करता रहा अपने वजीफों को, मैंने वो जुमले, वो अल्फाज, वो तिलावतें, वो नातें, वो मैं करता रहा, सेल करता रहा। फिर बीमार हो गया, फिर दुआ मांगी, कुरान शरीफ शुरू किया, पढ़ा, सूरह यासीन तक पहुंचा, फिर बुलंद किया, अल्लाह इसके सदके शिफा दे दे, वो बड़ा ही मेहरबान है, उसने फिर माफ कर दिया। लेकिन हुजूर इसकी बार ये हुआ है कि मैंने कई दफे माफी मांगी, कई दफे तोड़ी, अब मैंने फिर वही काम किए लोगों को दिखाने के लिए, लोगों को राजी करना। हमारे पल्ले कुछ भी नहीं बचता, जो कुछ है वो दूसरों को दे डाला। इसलिए नबी पाक अलैहिस्सलाम फरमाते हैं क़यामत के दिन अल्लाह ताला कुछ लोगों से फरमाएगा जिनको दिखाने के लिए नमाजें पढ़ते थे, जाओ उनसे जाके अजर मांगो। जिनको दिखाने के लिए तुमने सदकात किए उनसे कहो तुम्हें अजर दें। जिनको दिखाने के लिए तुमने रोजे रखे उनसे कहो तुम्हें अजर दे। वो जो तुमने लिबादे ओढ़े ना और बड़ा कुछ तुम बने कि मैं दाढ़ी वाला, मैं पगड़ी वाला, मैं जुब्बे वाला, जिनको दिखाने के लिए किया, जाओ जाके उनसे अजर लो, मैं तो तुम्हें उस चीज का अजर दूंगा जो तुमने खालिस मेरे लिए किया। तो वो शख्स कहने लगा हुजूर अब मेरी ये कैफियत है कि इस दफा मैं कुरान मंगाता हूँ, पढ़ने की कोशिश करता हूँ, पर मेरी जुबान पे जारी नहीं होता, आप मेरे लिए दुआ फरमा दें। कहते मैं भी रोया, वो भी रोया, अभी मैं उस बस्ती से बाहर नहीं निकला था कि उस शख्स का इंतकाल हो गया, वो चला गया। आज तक परेशान हूं कि मालिक बंदा नवाजी फरमा, थोड़ा सा अपने लिए भी हमें कुछ करना, हमें गौर करना है कि ये काम करते वक्त मेरा इरादा क्या है, इस काम से मेरा मकसूद क्या है, और जिस इरादे से मैं कर रहा हूं फिर उसका नतीजा क्या है। अगर इसी तरह उलझ गए, मैं कहता हूँ कि हमने दावतें वलीमे भी खाए, और हम मंगनी में भी गए, और हम बारात में भी गए, और हम जनाब सियासी मीटिंग में भी गए, किस लिए कि दुनियादारी ठीक रहे। ये सारे काम दुनिया के लिए कर लिए थे, तो अब नमाजें तो ना दुनियादारी के लिए पढ़े। ये सारा कुछ हो गया था ना दुनियादारी के लिए, तो अब दाढ़ी, हज, ज़कात का मामला तो दुनियादारी के लिए न करें। अब इस पर तो ना धब्बा डालें, इस पर तो ना वही लेबल लगा लें कि ये ऊपर बड़ा अच्छा खूबसूरत पैकेट और अंदर से निकले कोई शय ना, खराबी हो जाए, और सुबह क़यामत जब राज खुले तो फिर हमसे छुपने को जगह ही ना मिल सके। नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने हमारी तरबियत फरमाई। हुजूर फरमाने लगे मुखलिस होके अमल करना, अगर थोड़ा भी हुआ तो तुम्हें किफायत कर जाएगा, तुम्हारे लिए काफी हो जाएगा, थोड़ा भी हुआ। शर्त यह कि वो खालिस। नबी करीम